अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सभी। तो आज का व्लॉग करते हैं शुरू। आज हमारे अपने खेत में, हमारे खेत पर हो रहा है जो गेहूँ होता है उसकी कटाई हो रही है। तो हम आपको दिखाना चाहते हैं, देखिए इधर। तो मैं आपको दिखा, ये देखिए इधर, ये जो अभी ये गेहूँ अभी अभी काटे हैं। देखिए इधर हवा बहुत तेज चल रही है। ये देखिए, इनमें से जो हमारे गेहूँ हैं कुछ रह गए हैं। और ये इधर जो कुछ गेहूँ है ये रह गए हैं। और ये इधर है, इधर इनके देखिए, जिसे हम यहाँ पूड़े बोलते हैं, मैं बांध दिया इनके। फिर ये मशीन में नहीं निकलेंगे। और एक साइड इनका जो भूसा होता है ये वाला ये इधर निकलेगा। और जो बेल में ये दरनाज होता है इनके गेहूँ, ये मशीन की इधर की साइड निकलेगा। देखिए इधर ये इधर कट होता है, उसकी फसल है, ये अभी छोटी ही है। और ये इधर खाली है जमीन। देखिए जब ये मशीन में नहीं निकलेगी हम आपको जब भी दिखाएंगे। इधर इनके जो कूड़े होते हैं हमें बांध दिए हैं। यह दोस्तों हमारा आइसर 242, इस पर हम अभी नाज लेने के लिए जाएंगे। जो हमारे खेत में नाज निकलेगा अब तो हम जाएंगे, तो आपको दिखाएंगे। तो हम आ चुके अपने खेतों पर। ये देखिए यार तो इकट्ठा हो चुका है, ये रह रहा है। और वो खड़ा है हमारा चीता। तो अब मशीन आने वाली है।
क्या होगा भाई? पानी के ऊपर लड़ाई बज रही। तला इला तला था कि पानी है? वीडियो मान की तेरी आओ दक दे के